अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एयर इलेक्ट्रॉनिक्स। सब दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब भाई ठीक होंगे। अच्छा जी, आज वॉशिंग मशीन की किट आई है हमारे पास, डॉलर्स की DW1166ADS+ डिटर्जेंट वाली ये वॉशिंग मशीन होती है। ये उसका कार्ड है। इसका सप्लाई बोर्ड अलग है और डिस्प्ले बोर्ड अलग है। ये डेड थी बिल्कुल। ये इसका सप्लाई बोर्ड है जो कि इस डिस्प्ले बोर्ड को भी सप्लाई दे रहा है और पूरी वॉशिंग मशीन को हैंडल कर रहा है, प्रोग्राम कर रहा है। अच्छा जी। तो ये डेड था। इसमें फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये इसकी सारा SMPS बना हुआ है, सारी सप्लाई बनी हुई है। ये एक रजिस्टर लगी हुई है ग्रीन कलर में जो कि एज ए फ्यूज़ काम कर रही है। ये ब्लू वाला इसका मेन 220 जैक है। और जो वाइट वाला है ये इसका मेन मोटर वाला जैक है। ये जो सारे हैं ये इसमें इनलेट वाल, डबल इनलेट वाल आते हैं, ड्रेन मोटर आती है। उसके अलावा इसका एक पंप आता है जो कि सॉफ्टवेयर को या डिटर्जेंट को, अगर आप लिक्विड फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं, उसको वॉशिंग मशीन के अंदर खींचता है। ये इसका डिस्प्ले वाला जैक है। ये वाटर लेवल सेंसर का जैक है और ये डोर स्विच का जैक है। इधर भी एक पंप लगता है, ठीक है जी, वो भी इस इधर लगता है, लेकिन वो तब यूज़ होता है जब हम कोई सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, तब उसका जैक यूज़ होता है। किट मैंने ऑन कर दी है। ये किट बेसिकली डेड थी इसकी, इसमें ख़राब था ये जस्ट चॉपर एक। ठीक है जी, ये चॉपर ख़राब था। ये न्यू तो नहीं मिलता, लेकिन ये किसी जो डोनर PCB है और कोई बोर्ड में से निकाल के मैंने लगाया है। ये चॉपर लगा है इसका, ठीक है। IC के साथ एक कैपेसिटर होता है जो कि उसके रेफरेंस के लिए उसके बूस्ट एज ए बूस्ट कैपेसिटर यूज़ होता है। वो ख़राब था, वो चेंज किया और चॉपर चेंज किया। ये किट ओके होगी हुई है। इसे मैंने स्पिन के प्रोग्राम पे लगाया हुआ है। इस वक्त 5 मिनट रह गए हैं। ये बल्ब जो है एज ए मोटर काम कर रहा है। एक इसकी जो पिन है वो न्यूट्रल है और एक मैंने स्पिन पे वाश पे जो जैक है इसका मोटर का, मेन मोटर का जैक उधर पे, एक साइड पे स्पिन चलती है, उधर लगाया हुआ। इसे ऑफ़ करते हैं। ये ऑफ़ हो गई है। स्टैंड बाय पे इसका डिस्प्ले इस तरह का रहता है, ठीक है जी। इसे मैं फिर ऑन कर रहा हूँ। अगर हम ऑन करेंगे तो उसकी सारी लाइटें एक दफ़ा जलती हैं। अभी ये डिटर्जेंट वाले मोड पे है, सॉफ्टवेयर वाले मोड पे है। जैसे ही मैं इसे प्ले करूँगा तो ये E6 का एरर देगी। ये हमारे पास E6 का एरर आ गया हुआ है क्योंकि इसने सेंस किया है कि कोई भी